हर वालिदैन की आखिरी और पहली मोहब्बत उनके बच्चे होते हैं। जब उनके बच्चों को कुछ हो जाता है तो उनकी रातों की नींदें हराम हो जाती हैं। इमरान खान के बच्चे भी इमरान खान को गोली लगने का सुनते ही जमाइमा खान के कहने पर फ़ौरन ही पाकिस्तान पहुंच गए हैं। इमरान खान पर अब जब दूसरे हमले की पेशनगोइयाँ की गई हैं और उन पर हमला करने के लिए हमला आवर लाहौर पहुँच गए हैं। जैसे ही जमाइमा खान को ये बात मालूम हुई तो ज़राए की जानिब से कहा जा रहा है कि उन्होंने अपने बच्चों कासिम और सुलेमान को फ़ौरन पाकिस्तान से वापस लंदन बुला लिया है।